सुप्रभात बच्चों, कैसे हो आप सब? ठीक ठीक है बेटा, मैं भी ठीक हूँ। और हम पढ़ रहे थे एक कविता, हिंदी की एक कविता, वह चिड़िया जो। उसके कवि का नाम श्री केदारनाथ अग्रवाल जी। वेरी गुड, बहुत अच्छा, कुछ बच्चों को याद है, अच्छा लगा। तो पहले वह चिड़िया किससे प्यार करती है? अन्न से प्यार करती है। उसके बाद वह चिड़िया किससे प्यार करती है? विजन से, बूढ़े वन बाबा से प्यार करती है। अब वह चिड़िया क्या काम करती है? वह चिड़िया जो चोंच मारकर, क्या कर कर? चोंच मारकर चढ़ी नदी का दिल टटोल कर। चढ़ी नदी का अर्थ होता है बच्चों पानी से लबालब भरी हुई नदी। और इसमें एक शब्द आया है टटोल कर। टटोल कर शब्द का अर्थ होता है खोज कर। वह छोटी चिड़िया चोंच मारकर चढ़ी, यानी पानी से लबालब नदी से भी उसका दिल टटोल कर, उससे खोज कर एक बूंद जल की मोती के रूप में ले जाती है। चढ़ी नदी का दिल टटोल कर जल का मोती ले जाती है। क्या करती है? चढ़ी नदी यानी पानी से भरी हुई पूरी नदी में से चोंच की सहायता से अपनी प्यास बुझाती है, पानी के एक मोती से या पानी की एक बूंद से। वह छोटी गर्वीली चिड़िया, कैसी चिड़िया थी वह? छोटी थी, नीले पंखों वाली थी। हाँ, अब इसमें एक शब्द आया चिड़िया के लिए, वह छोटी गर्वीली चिड़िया। गर्वीली का अर्थ होता है गर्व करने वाली, अपने आप पर उसको क्या था? गर्व। वह छोटी गर्वीली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूं। कैसे पंख थे चिड़िया के बच्चों? नीले। वह छोटी चिड़िया कैसी थी? गर्वीली और नीले पंखों वाली थी। मुझे नदी से बहुत प्यार है। उसे नदी से क्यों प्यार है? क्योंकि वह नदी के पानी से अपनी प्यास बुझाती थी। तो प्रिय बच्चों, ये थी हमारी कविता, प्रथम कविता कक्षा 6 की हिंदी की, और इसके कवि श्री केदारनाथ अग्रवाल जी हैं। तो प्यारे बच्चों, इस कविता को अच्छे से आप कंठस्थ करना। जैसे स्कूल खुलते हैं फिर उसके बारे में एक बार पढ़ने के बाद उसको मैं सब बच्चों से सुनूंगा। धन्यवाद बच्चों, घर पर रहना, स्वस्थ रहना। धन्यवाद।